क्या नाम है मैम आपका? मेरा नाम अमिता शाह है। कहाँ से हैं मैम आप? जी वैसे तो मैं हूँ जनकपुर से, जी। लेकिन मैं रहती हूँ यूएसए में। यूएसए में जी रहते हैं। यूएसए जी में कहाँ रहते हैं मैम? कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया में रहते हैं। क्या दिक्कत है आपको? मेरा प्रॉब्लम ये हैंड शोल्डर, यहाँ जी। पे गर्दन में दर्द है ओके। और बैक में प्रॉब्लम है। जी। जी तो कैसे पता चला मेरे बारे में? जी आपका हमने यूट्यूब में देखा था। ओके। हाँ कहाँ तो पे देखे? यूट्यूब यूएसए में ही। यूएसए हाँ में ही यूएसए देखे में थे। है जी। हाँ ओके। यूट्यूब में देखे ये थे। आपका प्रॉब्लम जो था कितना दिन से था? 1 साल से था। 1 साल से। 1 साल से आपने है यूएसए में ट्रीटमेंट लिया होगा? जी। फिजिकल थेरेपी करवाए हैं जी। और मेडिकेशन वगैरह? मेडिकेशन तो टाइलोन लिए हैं सर। जी। वो सिर्फ टाइलोन का है खाने के लिए, और तो कुछ नहीं। हाँ इंजेक्शन है, स्टेरॉइड तो क्या इंजेक्शन। बताया गया अमेरिका के डॉक्टरों द्वारा आपकी बीमारी के बारे में, क्या बताया गया? उनको वो बताए, वो एमआरआई करवाए तो वो बोले कि क्या L3 और 4 यस। आपका थोड़ा सा खराबी है, और C3 और C4 क्या ऐसे ही बताए कि वो है। हाँ तो फिर उसका ट्रीटमेंट वहाँ हुआ? जी। कुछ उसका खास ट्रीटमेंट बेनिफिट हुआ? बेनिफिट तो वही है, एक्सरसाइज फिजिकल थेरेपी करवाए तो उसमें जी। एक्सरसाइज थोड़ा तो हुआ है पहले से। ओके। पहले तो हाथ में नहीं उठता था, लेकिन जी। वहाँ पे करवाए तो अच्छा हुआ कितना था। दिन लेना पड़ा था मैम? करवाए तो पहले तो हर एक वीक में जा रहे थे, उसके बाद फिर महीना दिन में हुआ। 3 वीक महीना नहीं, 3 वीक में जाते थे। उसके बाद हाँ उसके बाद तो मेरे यहाँ फिर कितना दिन ट्रीटमेंट चला आपका? जी 5 दिन से मैं आ रही हूँ, लेकिन बहुत ही अच्छा है, पहले से बहुत बेहतर है। कितना अच्छा है लगभग आप कहना चाहेंगे? कहना चाहेंगे तो कम से कम मेरा 60% है अच्छा। ओके। जी आप जी ट्रीटमेंट से सेटिस्फाइड हैं? जी हाँ है। ओके मैम। जी सर आप कुछ कहना चाहेंगे हम लोग के बारे में? सर हम तो क्या करें, बहुत परेशान थे अमेरिका में भी रह के भी जी। वहाँ, क्योंकि डॉक्टर ने वहाँ बोला कि या तो जो प्रॉब्लम है, उन्होंने इंजेक्शन दिया एक स्टेरॉइड लंबर के लिए, नेक के लिए नहीं दिया। तो उन्होंने कहा फाइनली कि आप या तो इसी पेन में स्टे करें, या तो सर्जरी करें। लेकिन उन्होंने भी कहा कि हम आपको सजेस्ट नहीं करेंगे कि सर्जरी करें। तब एक्चुअली मैंने आपका देखा, यूट्यूब में देखा, तो मुझे बहुत रिसर्च किया, और मेरे रिलेटिव यही है, तो मैंने उनसे फ़ोन करवाया कि देखो वहाँ से बात करो कि हाँ अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है या नहीं। तो मुझे बहुत ट्रस्ट हुआ कि हम वहाँ जाएंगे तो मेरा ठीक होगा। और मेरी वाइफ का आने का प्रोग्राम नहीं था, पर इसी पर्पस से, ट्रीटमेंट के पर्पस से मैंने वहाँ से इनको लाया और आपके पास आया। और इस 5 दिन में जो मैंने वो पेशेंट तो वो है, लेकिन मैंने जो फील किया वो बहुत ही अच्छा है। और दूसरी बात, मैं उससे बाहर यहाँ आपके स्टाफ लोग भी काफ़ी कोऑपरेटिव है। हाँ, और डॉक्टर साहब आप तो है ही। और कोई दिक्कत तो नहीं हुआ? कोई परेशानी तो नहीं? नहीं दिक्कत नहीं, बहुत सिस्टमेटिक ढंग से सभी ने हेल्प भी किया, और देखा मैंने सभी एकदम सिस्टम भी अच्छा है आपका। ओके सर, थैंक यू। जी थैंक यू डॉक्टर साहब।